गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम करेंगे हिंदी कविता सोने की चिड़िया। सोने की चिड़िया सोने के पर, चिड़िया उड़ गई फर फर फर। मोती का दाना लाई चिड़िया, मेरी गोद में आई चिड़िया। हम दोनों मिलकर गाएंगे, नील गगन में उड़ जाएंगे। बच्चों, अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय।